الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا وهادينا ومرشدنا محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب
قريب اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه حمد ثنا الله جل جلاله واسطے درود و سلام امام الانبیاء حبیب خدا فخر انسانیت محسن اعداء ایدہ ترجمہ جناب نو یاد ہو چکیا ہوئے گا کہ دشمنوں کے بھی محسن پتھر مارنے والوں کو بھی دعائیں دینے والے میرے اور آپ دے پیر و مرشد رہبر و رہنما امام اعظم پیغمبر اعظم پوری کائنات دے قائد اعظم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم واسطے پیارے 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 دوستو بزرگو بھائیو معززین کرام ذی وقار علماء کرام حفاظ کرام اور میری قابل صد احترام ماؤ معززات بہنوں عزیز طلباء کرام و معززات طالبات اللہ دی بارگاہ اندر دعا ہے کہ مالک الملک اپنی رضا رحمت نال اے خطبہ جمعۃ المبارک دا درس و تدریس دا سلسلہ انہوں اپنی بارگاہ جزیلہ اندر قبول و منظور فرمائے شکر اس خدا دا جس اللہ نے مینو اور توہانو اپنے گھر بلا لیا اور مومن تو پہلے ہی ہو لیکن آزمائش اندر مومن دا کردار آج سنو گے اللہ دی توفیق نال آزمائش میں مومن کا کردار اے میرے امیر محترم محترم جناب ساڈی اس انتظامیہ دے مساجد اور مراکز دی انتظامیہ دے امیر محترم حافظ محمد ذوالقرنین صاحب حافظہ اللہ تعالی انہوں نے یہ مضمون دیتا ہے کہہ دے نے قاری صاحب اگر بیان کر دے اور ریکویسٹ کیتی تواڈی مہربانی ہوئے گی میں کہہ دے کیڑی بات ہے انشاءاللہ ہاں جی آزمائش میں مومن کا کردار توجہ فرمانا اللہ نے قرآن مجید اندر اس بات نو اتنے پیارے انداز نال بیان فرمایا اور تسی دنگ رہ جاؤ گے کہ اللہ نو اپنی اس مخلوق نال جڑی اشرف المخلوقات انسان انسانہ نال اللہ نو کتنا پیار ہے تانو پتہ چل جائے گا اور سورہ بقرہ دے اندر آیت نمبر 214 خود بھی میں نمبر تاں دسنا بساؤ کات کہ خود جا کے اُدھی تفسیر پڑھو کرائیں تفسیرہ ہوں دیاں نے ترجمہ ہوں دے مزید گال مضبوط ہو جاندی ماشاءاللہ علم اضافہ ہوں دے اللہ کریم نے فرمایا ہر انسان نو مخاطب کر کے فرمایا پہلے یا ایوہ الناس کیا پھر اللہ کریم نے ایمان والے انو کلمہ پڑھن والے انو مخاطب فرمایا اللہ کریم نے فرمایا أَمْ حَسِبْتُمْ أَن تَدْخُلُوا الْجَنَّةَ تُسی لوگاں نے گمان کر لے آئے ایک گمان کر بیٹھے ہو اے میں ہی جنت وچ داخل کر دیتے جاؤ گے وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ حالانکہ تو ہڑے کول واو عاطفہ نہیں واو حالیہ ہے تفسیری ہے ٹھیک ہے نا ہاں جی حالانکہ وَلَمَّا يَأْتِكُمْ مَثَلُ الَّذِينَ خَلَوْا مِن قَبْلِكُمْ حالانکہ تو ہڑے کول تو ہڑے تو پہلے قبلکم تم سے قبل ایسی مثالیں بھی گزری ہیں ان لوگوں کی مثالیں مَسَّتُهُمُ الْبَأْسَاءُ
उन्हां नूं तंगियां ने तकलीफां ते दुखां ने घेर लिया। वज़ुलज़िलू हिला दिते गए। और दूसरी जगह ते आंदा है वज़ुलज़िलू ज़िलज़ालन शदीदा, और हिला दिते गए, झंझोड़ दिते गए, और बड़ी सख्ती दे नाल शदीद शदीद समझदे हो। अल्लाहु अकबर, अल्लाह अल्लाह। इतने सख्ती नाल यानी बड़ियां सख्त अजमैशाइयां, किधरे भुखा नाल अजमाए गए, किधरे जंगा मुसल्लत करके अजमाए गए, और किधरे जनाब तकलीफां दे के जाना दी कमी नाल, माला दी कमी नाल अजमाए गए, और अजमाए भी इतने गए। वज़ुलज़िलू जितना भी दुख ज़दा बंदा दुखा नाल भरिया होया, जितना भी गम ज़दा बंदा दुखड़िया दा सताया होया, लेकिन आजमाइश अंदर मोमिन का किरदार सुन लेगा, तेदियां ते अजमैशां ते परेशानियां ते दुखड़े लभने ही कोई नहीं, इते नजर ही कोई नहीं आने। सुन ते सही, ईमान ते उन्हां लोगां दा सी, फरमाया उन्हां लोगां नूं अजमाया गया, कल्ला अजमाया ही नहीं गया, उन्हां लोगां नूं हिलाया गया, झंझोड़े आ गया। जलजले दी कैफियत दा किसे नूं पता नहीं हुंदा, कितनी तबाही मचाएगा, कितने शहरां दे शहर गर्क हो जाणगे, कितनी हेठली उतली मचाएगा, कितनी देर तक रहेगा। इवें मुसीबतां दर मुसीबतां, अजमैशां दर अजमैशां मोमिना ते आईयां, हत्ता के फरमाया ज़ुलज़िलू हिला दिते गए, और नाल ही फरमाया हत्ता यकूल रसूल वल्लज़ीन आमनू माहू, हत्ता के अल्लाह दे रसूल भी बोल उठे। ओ ईमान लियाण वाले, मोमिन दा किरदार, मोमिन बनने वाले, ईमान लियाण वाले, ओ भी पुकार उठे, मता नसरुल्लाह, अल्लाह तेरी मदद कदों आएगी। अर्श वाले ने उससे वेले ही फरमाया अल्लाह, सोने हो थोड़ा जा सबर ते करो, जरा हज को ते सही, रुको ते सही, थोड़ा जा इंतजार ते करो, अल्लाह ठहरो ते सही, इन्ना नसर अल्लाह करीब, अल्लाह दी मदद करीब, अल्लाह दी मदद आई। लो तर्जमा मेरी तेरी जबान अंदर आई कि आई, अल्लाह दी मदद, अल्लाह दी मदद दूर नहीं, रब दी मदद नेड़े है। और सूरा अनकबूत तो शुरू हो रही है, अल्लाह ने फरमाया अलिफ लाम मीम, अहसिब अन्नास अन युतरकू أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون। फरमाया लोग गुमान करके बह गए, बस कलमा पढ़ लेने के बाद एवं ही छड़ देते जावांगे, कि अजमाए ना जाइए,
हाँ जी लोगों ने गुमान कर लिया आई अकुलु आमन्ना इन्नी गल कहनाल के सी ईमान ले आया कलमा पढ़ ले आए मोमिन बन गया ऐवें ही छड़ देते जावांगे ला युफ्तारून अजमाए ना जान अल्लाह ना इंज नहीं होएगा अल्लाह ने फरमाया नहीं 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 ये मेरा कायदा ते कानून ही नहीं वलकद फतन्नल्लजीना मिन कबलिहिम फरमाया अजमाया उन लोगानु अल्लाह कहता है वलकद अल्लाह अकबर वलकद लाम जबर ला तकीद वास्ते कद भी तकीद वास्ते अल्लाह कहता है वलकद फतन्नल्लज़ीना मिन कबलिहिम फरमाया उन्हें पहले लोगानु असी जरूर भी जरूर अजमाया हनी फरमाया तुहानू भी अजमावांगे की मतलब एदा माना सीधा सीधा एहो ही बढ़िया है कलमा पढ़ने वाले हो ईमान ले आने वाले हो जदों ईमान ले आंदा फिर आजमाइश वास्ते तैयार हो जाओ अल्लाह कहते ने असी जरूर भी जरूर अजमावांगे तुहाडे तो पहले लोगों नू अजमाया गया अजमाने का मकसद की है क्यों अजमावांगे अल्लाह कहता है इस वास्ते जरूर भी जरूर अजमावांगे ताकि पता लग जाए कलमा पढ़न वाले चो कौन सच्चा ते कौन झूठा है किन्ने गल दे उतो उतो कलमा पढ़िया है किन्ने सीने दे विचों कलमा पढ़िया अंदरों किन्ने कलमा पढ़िया ते मुंह नाल बाहरों किन्ने कलमा पढ़िया है असी अजमावांगे अल्लाह करीम ने फरमाया अजमाइश इस वास्ते होएगी खरे खोटे दी पहचान कर लईए क्यों जी खरे खोटे दी पहचान हो जाए कौन खरा है कौन खोटा है कौन सच्चा है ते कौन झूठा है इस वास्ते अल्लाह ने फरमाए फलयअलमन्नल्लाहु अल्लज़ीना आमनु अल्लज़ीना सदकु वलयअलमन الكاذبين نال اللہ کریم سورۃ غابن اندر فرما رہے نے کیا بات ہے اللہ سونے نے کتنی الداد نال 14 اور 15 نمبر ہے اندر کتنے پیارے انداز نال سمجھایا ہے اجے بھی کوئی نہ سمجھے اللہ فرما دے نے کہ لوگو یا ایھا الذین آمنو ان من ازواجکم و أولادكم عدوا لكم فاحذروهم अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह कहते ने ए ईमान वाले हो अजमाइश में आजमाइश में मोमिन का किरदार अल्लाह कहता है ईमान वाले हो या अय्युहल्लज़ीना ए वो लोग आमनु जड़े ईमान ले आए हो इन मिन अज़वाजिकुम व औलादिकुम अल्लाह कहता है तुहाडियां बीवियां तुहाडियां औलादां फरमाया अदू वल्लकुम तुम्हारे दुश्मन है तुम्हारे दुश्मन हैं तुम्हारी बीवियां और तुम्हारी औलादें दुश्मन तुम्हारे फहज़ारूहुम उन्हां तो बच के रियाजे उन्हां दी मोहब्बत अंदर अल्लाह दे हुक्मां दी अल्लाह दे रसूल दे हुक्मां दी अदूली ना कर बियाजे मता अल्लाह नू छड़ दियो बीवी दी मोहब्बत अंदर मता छड़ दियो औलाद दी मोहब्बत अंदर रब नू उन्हां दी खातर झूठ बोल दे फिरो अपनी कबर अंदर आग बाल दे फिरो अपनी जहन्नम दी आग नू तेज कर दे फिरो उन्हां दे झूठां ते कमजोरां ते गलतियां नू छुपा के जनाब तुसां लोग अल्लाह दी बगावत शुरू कर दियो ना अल्लाह दे बागी ना कोई आ जाए अगर उन्हां लोग
लोगों तो कमजोरी हो जाए। अल्लाह अकबर। हुण वेखो अल्लाह करीम ने फरमाया है अल्लाह दी तौहीद अपना के रखनी है, अल्लाह दी बात नूं उचियां रखना है, रसूलुल्लाह दी बात नूं बीवियां बच्चियां जान अपनी जान तो भी ज्यादा अजीज समझना है। ये जे माना ये आजमाइश जे बीवियां औलादां दौलतां ये आजमाइश ने किधरे दुनिया दी दौलत तेनु झूठ बोलने ते मजबूर ना कर देवे, दुनिया दी दौलत तेनु किसे दा हक खान ते मजबूर ना कर देवे, दुनिया दी दौलत अपनिया बेटियां दी विरासत अदा करने तो तेनू हटा ना देवे। सीधी सीधी बात है, अल्लाह ने फरमाया ए जनाब तुहाडियां बीवियां ते तुहाडियां औलादां अज़वाजिकुम व औलादिकुम अदुवल्लाकुम कुम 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 जिनके दुश्मन हैं वो हो तुम। अल्लाह करीम ने फरमाया इन्हां दी दुश्मनी तो बच करके रे आजे। नाल फरमाया जदों उन्हां लोगां दी वारी आई फिर अल्लाह फरमांदे ने फरमाया व इन तअफू व तस्फऊ व तगफिरू उन्हां तू माफ कर दे रहे हो, उन्हां नूं जनाब उन्हां तो दरगुजर कर दे रहे हो, उन्हां नूं बख्श दे रहे हो। अल्लाह अकबर। अल्लाह ये बहुत बड़ी आजमाइश है। जी जी बेटा गलती करे ते घर बार ना उजाड़ दे आजे, ना ना ओदी गलती ते उनु माफ करो, दर गुजर करो, उनु बख्श दियो, ओदी गलती बख्श दे रहो, उनु तबलीग कर दे रहो, राय रास्ते ले आने दी तालीम दें दे रहो। ए माना बनदा जे सैदा अल्लाह कोलो भी उन्हां दी खातर ते अपने गुनाहां दियां भी मुआफियां मंगदे रहो। ए औलाद दा बिगड़ जाना बंदिया वेख वेख किधरे मेरे रिजक अंदर हराम दी मिलावट ते नहीं है, मेरे लखां ते करोड़ां दे अंदर किसे दा एक रुपया ते शामिल नहीं हो गया, जिन्हें सारी सारी दौलत नूं हराम कर छड़िया है। किधरे हराम सूर हराम, क्यों जी कुत्ता बिल्ला हराम। इसे तरह किसे भाई दी एक दौलत विचो एक रुपया अपने करोड़ा अंदर शामिल कर लवे ते सारी दौलत हराम। तेरे कमाई हराम दी ते नहीं, तेरी औलाद बिगड़ती जा रही है। अपनी कमाई बने गौर कर, अपनी जिंदगी ते गौर कर, क्या तेरे अंदर कोई खराबियां ते नहीं जिहड़ियां औलाद अंदर कन्वर्ट हो रही ने। अल्लाह अकबर। अल्लाह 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 करीम फरमा दे जदों तू इंज दा तरीका ए कार जिंदगी दा अपना तर्ज अमल इंज दा बनाएगा फा इन्नल्लाह गफूरुर रहीम। अल्लाह फिर गफूर रहीम है, फिर अल्लाह माफ कर देगा। जी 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 मेरे प्यारे भाई इधर वेखो अल्लाह तबारक व तआला ने अगे चल करके फरमाया, अल्लाह फरमाते ने सुन लो अगली आयत अंदर यानी सूरत गाबन दी आयत नंबर 15 दे अंदर अल्लाह फरमाते ने इन्नमा अम्वालुकुम व औलादुकुम फितना। अल्लाह तुहाडियां जनाब तुहाडे माला दे अंदर तुहाडियां औलादां दे अंदर आजमाइश जे तुहाडे वास्ते। फरमाया जेड़ा बंदा आजमाइश ते पूरा उतरदा है फिर उन्हूं अल्लाह ने नाल ही दस्या वल्लाहु इंदहु अजरुन अज़ीम।
फिर अल्लाह दे कोलो ना वास्ते अजरे अजीमे बड़ा बड़ा अल्लाह करीम ने अजर रखिया है उन लोगां वास्ते। इसे करके ते मालिकुल मुल्क दा ऐलान होया है। अल्लाह फरमा देने बचो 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 इन्ना जनाब तुहानू नुकसान देण वालियां चीजां तो बचो, अकीदे दी गंदगी तो बचो, अमाल बुरे गंदे अमलां तो बचो। औलाद दी सलाह करन वास्ते सर थड़ दी बाजी लगा दियो जनाब, उन्होंने औलादा तुहाडे वास्ते तुहाडियां दुश्मन तां ने जे अल्लाह दी तुसी बगावत कर लग जाओ, उन्हां औलादा दी खातर रसूलुल्लाह दे फरमान भुला दियो। अल्लाह अकबर, हुण केड़ा बंदा है जिहड़ा नमाज दा टाइम हो जावे उधरों बीवी बीमार है बच्चा बीमार है, किड्डी वड्डी अजमैश है, कहिंदा नमाज हुंदी रह गई हुंदी रह गई अपनी नमाज, नमाज फिर पढ़ लवांगे, नमाज दी कीड़ी गल है। इधर कहिंदा ए जरूरी है फलां जरूरी काम है, ठीक है तेरे जरूरी काम ने, लेकिन सुनिया अल्लाह नाल ताल्लुक रख, तू नमाज पढ़ के टुर। क्यों जी किधरे जाना है? नमाज पढ़ के जा, उत्थे जाके पहले पहले दवाई लैण तो पहले अपनी नमाज पढ़, अल्लाह नाल ताल्लुक जोड़, वेख हो सकदा तेनू उत्थे दवाई ना लैणी पवे, तू नमाज पढ़ के सलाम फेरे तेरा मरीज 100% दुरुस्त हो चुका, कदी अजमा ते सही अल्लाह नू। ए वेखो एक बंदे ने अजमाया, आंधी बात अगे आ रही है, एक बंदे ने अल्लाह नू अजमाया ते वेखो अल्लाह ने कैसा उहदी अजमायश नू पूरा करके विखाया। अल्लाह ने फरमाया मैनू कोई जवाब है ते सही, फरमाया मैं उहदी हर बंदे दी अजमायश ते पूरा उतरांगा अगर कोई मैनू अजमांदा है। अल्लाह कहिंदा जदों मैं पूरा उतरना, और सुनिया जदों मैं तेनू अजमावां तू भी मेरा बन के मेरी अजमायश ते पूरा उतर। आजमाइश में मोमिन का किरदार, अल्लाह अकबर अल्लाह। इसे वास्ते ते बुखारी शरीफ दी हदीस सुनो, यानी 3231 नंबर, यानी 3231 नंबर हदीस है। इदे अन आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, हजरत आयशा अर्ज कर दिया ने महबूब या रसूल अल्लाह, हदीस दे अल्फाज ने अम्मी आयशा कह दिया ने ऐ अल्लाह दे प्यारे रसूल जी, हल अता अलैका यौमुल काना अशद्द मी यौमी उहुद, सोनिया उहुद नालों भी ज्यादा जमैश दा सख्त दिन किधरे तुहाडे ते आया। अल्लाह दे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हजरत फरमाते ने आयशा तू नहीं जानती तेरी कौम ने ताइफ अंदर जेड़ियां मुसीबतां दे मेरे ते पहाड़ ढाए, जिन्ना मैनू सताया तेरी कौम ने ताइफ अंदर, हत्ता के मेरे नबी फरमाते ने ताइफ अंदर इतनियां मुसीबतां ओहद नालों ज्यादा सख्त दिन ताइफ वाला दिन सी, जदों मैं मार खा खा करके बेहोश हो गया फला मुकाम ते बनाए रबिया दे बाग अंदर बना लई, उत्थे अंगूरां दी बेल दे नीचे जा करके मैं गिडिग पिया, जदों मैनू होश आया मैं अखा खोलिया मेरिया नजर आसमाना बने उठिया, एक बदली दा टुकड़ा ओदे अंदर जिबरील मौजूद ने, बदली दा टुकड़ा नजर आया उता मैं अखा उठाइया, अल्लाह दे नबी फरमाते ने जिबरील मैनू नजर आए, हजरत जिबरील ने आवाज दिती महबूब सोनिया अल्लाह करीम ने मेरे नाल पहाड़ा वाला फरिश्ता खलाया है, पहाड़ा वाला फरिश्ता मेरे कोल मौजूद है। अल्लाह ने आके मेरे सोने नू जाके जिबरील पूछ सोनिया जो चाहते हो उवें ही हो करके रहेगा। अल्लाह अकबर अल्लाह, हजरत जिबरील आख रहे ने मेरे प्यारे महबूब, आवाज दिती जिबरील अलैहि सलाम ने, कहंदे कि ने इन्नल्लाह कद समिया कौल कौमी कलका, कहन लगे सोनिया सुन लिया अल्लाह ने सारे दा सारा मुआजरा, जेड़िया जेड़िया गल्लां उन्हां लोगां ने तुहानू आखियां
ਤੁਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਦਾਵਤ ਪੇਸ਼ ਕੀਤੀ, ਅੱਲਾ ਦੀ ਤੌਹੀਦ ਬਿਆਨ ਕੀਤੀ, ਦੀਨ ਪੇਸ਼ ਕੀਤਾ। ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਅੱਗੋਂ ਜੋ ਦਿਲ ਖਰਾਸ਼ ਬਾਤਾਂ, ਦਿਲ ਨੂੰ ਹਲਾ ਦੇਣ ਵਾਲੀਆਂ ਬਾਤਾਂ, ਸੋਹਣਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਤੌਹੀਨ ਵਾਲੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਸੁਣ ਲਈਆਂ, ਔਰ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਤੁਹਾਡੀ ਦਾਵਤ ਨੂੰ ਰੱਦ ਕੀਤਾ ਹੈ ਉਹ ਵੀ ਅੱਲਾ ਕਰੀਮ ਨੇ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਵੇਖ ਲਿਆ। ਅੱਲਾ ਅਸਮਾਨਾਂ ਤੇ ਵੇਖਦਾ ਰਿਹਾ, ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਨੂੰ ਠੁਕਰਾਣਾ ਵੀ ਵੇਖ ਲਿਆ, ਦਾਵਤ ਰੱਦ ਕਰਨਾ ਵੀ ਵੇਖ ਲਈ, ਸੁਣ ਲਿਆ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸਾਰਾ ਮਸਲਾ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਸੁਣ ਲਈਆਂ। ਇਨਲਾ ਕਦ ਸਮੀਆ ਕੌਲਾ ਕੌਮੀ ਕਲਾਕਾ, ਤੇਰੀ ਕੌਮ ਨੇ ਜੋ ਕੁਝ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਿਆ। ਇਨਲਾ ਕਦ ਸਮੀਆ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਅੱਲਾ ਨੇ ਸੁਣ ਲਿਆ। ਅੱਲਾਹੁ ਅਕਬਰ। ਨਾਲ ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਬਰੀਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਪਹਾੜਾਂ ਵਾਲਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਏ, ਸੋਹਣਿਆ ਹੋਂਟ ਖੋਲੋ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਖੁਲਾ ਖਿਲਾਫ ਕੋਈ ਆਪਣੇ ਬੋਲ ਬੋਲੋ, ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਹਸ਼ਰ ਆਪਣੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਾਲ ਵੇਖ ਲਵੋ। ਇਤਨੇ ਤਾਈਂ ਪਹਾੜਾਂ ਵਾਲਾ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਬੋਲਿਆ, ਪਹਾੜਾਂ ਵਾਲੇ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਨੇ ਆਵਾਜ਼ ਦਿੱਤੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੀ ਜੀ ਸੋਹਣੇ ਮਹਿਬੂਬ, ਇਵੇਂ ਹੀ ਗੱਲ ਏ ਜਿਵੇਂ ਜਿਬਰੀਲ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ। ਹਾਂ ਹਾਂ, ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾ ਨੇ ਜਿਬਰੀਲ ਨੂੰ ਆਖਿਆ ਗੱਲ, ਇਵੇਂ ਹੀ ਏ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਹੁਕਮ ਹੋਇਆ ਏ ਕਿ ਜਾਓ ਨਬੀ ਨੂੰ ਆਪ ਵੀ ਪੁੱਛੋ। ਸੋਹਣੇ ਅੱਲਾ ਨੇ ਪਹਾੜਾਂ ਨੂੰ ਮੇਰੇ ਕੰਟਰੋਲ ਅੰਦਰ ਕੀਤਾ ਏ, ਸੋਹਣਿਆ ਹੁਕਮ ਦੇਵੋ, ਮੈਂ ਦੋਵਾਂ ਪਹਾੜਾਂ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੀ ਕਰਕੇ ਰੱਖ ਦਿਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਲੀਦਾ ਬਣਾ ਦਿਆਂ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਲੀਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਇਵੇਂ ਮੈਦਾ ਬਣਾ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਦਾ ਮੈਦਾ ਬਣ ਜਾਵੇ, ਧੂੜ ਨਿਕਲ ਜਾਏ, ਧੂੜ ਚ ਉੱਡ ਜਾਣ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਹੱਡੀਆਂ ਦਾ ਕਚੂੰਬਰ ਨਿਕਲਿਆ ਹੋਵੇ। ਸੋਹਣਿਆ ਹੁਕਮ ਤੇ ਕਰੋ, ਹੁਕਮ ਕਰੋ ਨਾ, ਸੋਹਣਿਆ ਬੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ, ਆਪਣੇ ਸੋਹਣੇ ਹੋਂਟਾਂ ਨੂੰ ਖੋਲੋ ਤੇ ਸਹੀ। ਸੋਹਣਿਓ ਇਤਨੇ ਗਮ ਜ਼ਦਾਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਆਂਸੂ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤਜ਼ਲੀਲ ਕੀਤੀ ਏ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਤਾਇਆ ਏ, ਜ਼ਾਤੀ ਕੰਮ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੋਹਣਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਹੰਮ ਦੀ ਅੱਗ ਤੋਂ ਬਚਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਸੋਨਾ ਮੋਮਿਨ ਦਾ ਕਿਰਦਾਰ ਵੇਖਦੇ ਚਲੇ ਜਾਣਾ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਨੇ ਓਟ ਖੋਲੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਆਹਿਸਤਾ ਆਹਿਸਤਾ ਗਮ ਜ਼ਦਾ ਹੋ ਕਰਕੇ ਬੋਲੇ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਬਲ ਅਰਜੂ ਬਲ ਅਰਜੂ ਯੁਖਰਿਜ ਅੱਲਾਹੁ ਮਿਨ ਅਸਲਾਬਿਹਿਮ। ਨਾ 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 ਨਾ, ਅੱਲਾ ਇੰਜ ਨਾ ਕਰੀ, ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮਲੀਦਾ ਬਣਾ ਸਕਣਾ ਏ, ਤੇ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਹੰਮ ਦੀ ਅੱਗ ਤੋਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬਚਾ ਸਕਦਾ। ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਸੋਹਣਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਤੇ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਉਮੀਦ ਏ, ਲੇਕਿਨ ਬਲ ਮੈਂ ਨਾ ਲੇ ਲਾ ਕਿਲ ਬਲ ਅਰਜੂ ਅਈ ਯੁਖਰਿਜ ਅੱਲਾਹੁ ਮਿਨ ਅਸਲਾਬਿਹਿਮ, ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੁਸ਼ਤਾਂ ਚੋਂ ਨਸਲਾਂ ਚੋਂ ਹਾਂਜੀ ਕੋਈ ਅੱਲਾ ਇੰਜ ਦਾ ਵੀ ਬੰਦਾ ਕੱਢੇਗਾ, ਇੰਜ ਦਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਵੀ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਪੱਥਰ ਖਾਣੇ, ਗਾਲਾਂ ਸੁਣਨੀਆਂ, ਜ਼ਖਮੀ ਹੋਣਾ ਮੈਨੂੰ ਮਹਿੰਗਾ ਨਹੀਂ ਏ।
एक एक बंदे दी खातर अल्लाह दे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा दे ने अल्लाह सोनिया मेरा खून बह जाए मेरिया मेरिया हड्डियां टूट जान मेरा जिस्म जख्मी जख्मी हो जाए लवो लुहान हो जावा लेकिन अल्लाह सोनिया मैं उम्मीद करना इन्हां दियां नस्लां चो कोई एक बंदा ये गोजा निकलेगा मैं अब्दुल्लाह वहदा एवं नहीं मैं क्या तर्जमा किया वहदा अल्लाह सुनिया के जेड़ा इबादत करदा होएगा इको अल्लाह दी इबादत करेगा ला युशरिकु बिही शैआ अल्लाह दे नाल किसे नूं शरीक नहीं ठहरांदा होएगा एक बंदा ही निकल आवे कयामत तक सुनिया तेरे आंसू अल्लाह जाया नहीं करेगा खून बहना जाया नहीं होण देगा तो हाड़ा दुखड़े भरे अंदाज नाल इंज बद्दुआ दी जगह ते दुआ करना अल्लाह नूं एडा बस एजे मोमिन दा किरदार आजमाइश में मोमिन का किरदार एजे किरदार अल्लाह नूं इतना प्यारा लग्या अल्लाह फरमांदे ने मेरे प्यारे पैगंबर जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोने ए ते ए रखे तुसी एक आख दे हो सोनिया मैं करोड़ा ते अरबा इन्ना लोगा चोई अल्लाह दी तौहीद बयान करने वाले तौहीद मनन वाले जन्नत लैन वाले पैदा फरमा दियांगा तेर है तुहाडे इस मौजूदा सफर नूं भी सोनिया मौजूदा सफर नूं भी असी जाया नहीं होण देंदे अल्लाह फरमांदे ने ए ना सही ते जिन्नी ईमान ले आए आपने कुरान पढ़िया जिन्ना ने कुरान सुनिया वो लंबी बात है अब बात दूर ना निकल जाए जी जी मेरे प्यारे भाई इधर वेखना अल्लाह करीम ने एवें ते नहीं फरमाया फरमाया मोमिन सिर्फ ए होई नहीं है बल्कि ना ना मोमिन पहले भी गुजर चुके मेरे नबी तो पहले आजमाइशा होर मोमिना नूं भी आईया एक ऐसा मोमिन ना जिन्ना दे बारे अंदर अल्लाह ने सौ गल्लां दी इक्को गल जामे तरीके नाल इवें बयान फरमाई अल्लाह फरमाते ने वाइज़िबतला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमात और जदो आजमाया इब्राहीम नु चंद कलमियां नाल कलमियां तो मुराद चंद अहकाम चंद हुक्म जेड़े अल्लाह दी तरफो लागू होए ने उन्हां नाल जदो आजमाया फअतम मगुन अल्लाह अकबर अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम तो अकलौता फरजंद जेड़ा बुढ़े बारे मिलिया उस पुत्र दी कुर्बानी मांग ली सुनिया ज़िबा कर ते ज़िबा करने वास्ते तैयार हो गए पूरे उतरे ते तुहाडे तो पुत्र दी कुर्बानी ते नहीं मंगी ए कुर्बानी मंगी है कि यार अपनी रूटीन नूं तुसी तब्दील करके सोने हो कि थोड़ी देर हाँ जी पहले आके बहुत वड्डा वड्डा सवाब ले लिया करो पर नहीं कोई किस है जी कोई ओहो ही दो चार बंदे ज्यादा ज्यादा वधदे ने सारा हाउस हथकड़ा करदा है कि असीं 12 बजे तो पहले आवांगे ते 12:30 बजे मैं खुतबा शुरू करना ते उस वेले भी ओहो ही बंदे दो चार कहण नाल इन्नी क गल है तुहाडी असीं अपना अपने ईमान दा हां जी असीं ओ अजमाइश ते आई ही नहीं तुहाडे ते कादी जिहड़ा बंदा इन्ना नहीं काम कर सकदा ऊंट दी कुर्बानी दा सवाब लैण वास्ते कुछ देर पहले मस्जिद नहीं आ सकदा ते वो अपने पुत्र दी कुर्बानी अल्लाह मंगे ते वो कदों देगा औलाद हाँ जी जब बीवियां दी कुर्बानी मंगे ते कदों देगा औलाद जनाब माल दी कुर्बानी अगर अल्लाह मंगे साढ़े कोलो असीं कदों देण वास्ते ही कोई नहीं अजमैश एवं गल्ला सुनते रहो नवे तो नवे मजमून खतीब सुनावे असी सुनिए बस टुट के टुट जाइए है जी अपने आप बिल्कुल एक सिफर जीरो तक अपनी तब्दीली नहीं पैदा करनी सुने फिर की किस तरह होएगा किस तरह अल्लाह सोने नूं किवें राजी करांगे असी लोग इतना कमजोर ईमान हो चुके है
अजमैश तो बगैर भी कोई काम अपने ईमान की मजबूती की वजह तो असी करन वास्ते तैयार नहीं, अजर लैन वास्ते असी कोई काम करन वास्ते तैयार नहीं, अपनी जिंदगी तब्दीली लियान वास्ते तैयार नहीं, असी अद्धे घंटे की भी मिनटां की तब्दील ओ जनाब टाइम की असी नहीं कुरबानी दे सकते, तो असी दूसरी कुरबानी केड़ी देनी। सुने कुछ ना कुछ खुदा दा तरस करो, अल्लाह को डर जाओ। अल्लाह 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 किधरे नाराज होके कि इतना तुहानू सुनाया गया, इतना आखिया गया, इतना झुंझोड़िया गया, इतने फजाइल बयान किए गए और तुसी जर्रा बराबर हिलण वास्ते तैयार नहीं। अल्लाह नू जे इस बात से नाराजगी आ गई तुहाडियां नमाजां ते हज्जां है जी, ए नेकी दे काम मसीतां बनाना यह सारा कुछ ही तुहानू लभना ही नहीं, राज ही रह जाएगा। अल्लाह नूं नाराज नहीं करना सोने, जिहड़ी गल दी तलकीन की जाए उहदे ते अमल करके दिखा दिया कर उस वेले, और जनाब फिर ऐसा ऐसा वक्त आएगा कोई अजमायश आ जाती तो पूरे उतर आवांगे, ते जे असी इतने ढिले ईमान इतना कमजोर हो गया तो साढ़े ते अजमायश आई नहीं तो बस गया नहीं, ऐसे अजमायश से किवें पूरा उतरांगे। इस वास्ते मेरे प्यारे भाइयों अल्लाह करीम ने फरमाया मैं अपने खलील पैगंबर दे बारे अंदर अल्लाह फरमाते ने ओ इज़्तला इब्राहीम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, अल्लाह कहता उन्होंने पूरा किया फातम्महुन, फरमाया قال إني جاعلك للناس إماما, अल्लाह फरमाते ने सोनिया मैं तेनू बना दिया गा लोगों का इमाम। ए वेखो हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम नू अपनी औलाद की कितनी फिक्र है, फौरन बोले इतना बड़ा इजाज इमामत वाला, अल्लाह अकबर। हजरत इब्राहिम बोले قال وبال ذريتي, अल्लाह मेरी औलाद नू भी, अल्लाह फरमाते ने قال لا ينال عهد الظالمين, फरमाया जालिमां नू मेरा कोई वादा नहीं, उन्हां नाल मेरा कोई अहदो पैमान नहीं, उन्हां नाल नहीं वादा सुनिया, ईमान वाले नाल वादा। जेड़ा इस तरस से चलता रहेगा जिवें मेरे इब्राहिम, तुसी अजमैशां च पूरे उतरे हो, ऐ मोमिन दा किरदार। अल्लाह कहिंदा उन्हां नू इमाम बनावांगा, ते जे तोरी तुहाडी औलाद चो जेड़ा जालिम होएगा, जेड़ा मेरी तौहीद दा इनकार करेगा, जेड़े मेरे मेरा जेड़ा है जी बागी होएगा, ना फरमान होएगा, उन्हूं उन्हों इमामत नहीं मिलेगी। जी जी मेरे प्यारे भाई, इधर वेखो सुफियान बिन अब्दुल्ला सखवी कहंदे कीने अल्लाह दे प्यारे नबी दी खिदमत अंदर हाजिर होया, मैं आख्या कुल तु या रसूल अल्लाह, अल्लाह दे रसूल फिल इस्लाम कौला, अल्लाह दे प्यारे पैगंबर जी मुस्लिम शरीफ दी हदीस है, अल्लाह दे प्यारे पैगंबर जी सोने महबूब इस्लाम दे अंदर को जा कोई मसला है, को जी एक गल दसो कौलन, अगर रुकिया ते कौला पढ़िया जाएगा, अल्लाह दे नबी एक गल को मैनू ए हो जी दसो, ला ला असअलू अनहु अदम बादा का, तो हड़े तो बाद सोनिया मैं किसे होर तो पुछा ही ना, मैनू पुछन दी लोड़ ना पवे, वफी रवाया तिन गईरा का, यानी दूसरी तंदर आंदा तो हड़े तो अलावा बादा का दा जगत गैरा का, जी जी सोनिया तो हड़े तो अलावा किसे होर तो ना पूछा, एगो जा मसला ही बताओ। मेरे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया फरमाया قال قل, कह दे मेरे प्यारे प्यारे से आबी सुफियान, कह दे की आखा, फरमाया आखो आमंतु बिल्ला तुम मस्तकिम, सही मुस्लिम दी हदीस, सही मुस्लिम शरीफ। हा हा, फरमाया इंज कह दे आमंतु बिल्ला, इंज दा मोमिन बन, फिर जो हुंदा हो जावे तुम मस्तकिम, फिर ओदे ते पक्का हो जा, तेनू होर मसला पुछण दी लोड़ ही नहीं।
अल्लाह अल्लाह अकबर अल्लाह। जी जी मेरे प्यारे भाई, इसे वास्ते अर्ज कर रहे हैं, बात दूर ना निकल जाए मेरे प्यारे। ऐ भी ते सही मुस्लिम शरीफ दी हदीस आई जे 7500 नंबर है हदीस दा। अदर सय्यदिना सुहेब रजी अल्लाह तआला फरमा देने, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा देने, तुहाडे लोगां तो पहले एक बादशाह सी ना, ओ बड़ा जालिम बादशाह जनाब। ओ बादशाह ने एक जादूगर रखा हुआ सी, जादू दे जरिए लोगां नूं तकलीफ पजांदा, अपने आप नूं रब मनवाई फिरदा, अपने आप नूं रब कवांदा। ऐसा बादशाह है वो जादूगर जिहड़ा, वो जदों बूढ़ा हो गया ते कहंदा बादशाह सलामत, मैं हुण बूढ़ा हो गया, पता नहीं किस वेले सांस निकल जान, कोई ज़हीन व फतीन एक लड़का दे, उस लड़के नूं मैं जादू सिखावां, मेरे मरने दे बाद तेनू कम आवे। उन्हें ज़हीन व फतीन लड़का दिता है, ये जादूगर तो जादू सीखण जांदा है। रस्ते अंदर यहूदियां दा, हाँ रस्ते दे अंदर ईसाइया मौजूद सन ना, ए जनाब आलिम दीन, ईसाइयां दा आलिम दीन ने, इहदियां इहदे कोल बैठिया गल्लां चंगियां लगियां, इहदे कोल बैठना शुरू कर दिता, इहदे कोल दीन सिखदा। उधर जनाब बादशाह कहते हो जादूगर को जादू सिखदा, एक दिन रस्ते अंदर जा रहे हैं, बहुत बड़ा रास्ता या कोई दरिंदा बहुत बड़ा रास्ता रोके हुए, लोग खौफ ज्यादा एक पासे ने, रास्ता ब्लॉक होया है और जनाब बड़े परेशान ने। ये बच्चा ये अगे होया कहता अल्लाह आज मैं अजमावांगा दीन उस आलिम दा सच्चा, या इस जादूगर दा जादू सिखाना सच्चा, अजमावांगा। हां जी मैं अजमान लगे अल्लाह, ते जे उस आलिम दी बात सही है ना, ते ऐस दरिंदे नूं मार दे, पत्थर चुक के इंज कह के ज़हन च इरादा करके मारिया, वह थाए ढेर हो गया, लोग गुजर गए। पहले लोग पत्थर मारते रहे लेकिन वह दरिंदा ना हटिया, रस्ता ब्लॉक की रखिया, ते इन्हें पत्थर चलाया अल्लाह की तौफीक नाल, हां जी अल्लाह का नाम लैके अल्लाह ने उन्होंने मार छड़िया। हाँ जी जनाब, ये फौरी तौर से वापस अपने उस आलिम को लाया, कहंदा है बस बस जादूगर झूठा, तुहाडा दीन सच्चा, अपनी गल सुनाई ना, ते ए जनाब आलमे दीन आखदा है, कहंदा है बस तू ते मेरे नालों भी ज्यादा अगे निकल गया ईमान अंदर, हुण तैयार हो जा अजमैशां वास्ते, लाखां दम करदा कोड़ सही हो जांदा, कोड़ वाले नूं दम करदा ना कोड़ सही हो जांदा। बादशाह दा एक वजीर सी अखां तों नबीना, उहनूं किसे ने दस्या उत्थे इक लड़का दम करदा है, वह शिफा दिंदा है, वह बच्चा शिफा दिंदा है, लड़का है। ਇਹ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਆ ਗਿਆ ਤੋਹਫੇ ਤਾਇਫ ਲੈ ਕੇ, ਕਹਿੰਦਾ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲੈ ਲੈ ਤੇ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਠੀਕ ਕਰ ਦੇ। ਇਹ ਲੜਕਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਇਨਲੀ ਲਾ ਅਸ਼ਫੀ ਆਦਾ, ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਤੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ, ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਸ਼ਿਫਾ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ, ਇਨਮਾ ਯਸ਼ਫਿਲਾ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਹੀ ਸ਼ਿਫਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਕਹਿੰਦਾ ਜਿਵੇਂ ਹੋਵੇ ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਠੀਕ ਕਰ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਸ਼ਿਫਾ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹਨੇ। ਹਜੇ ਲੜਕਾ ਕਹਿੰਦਾ ਅਗਰ ਤੂੰ ਇਮਾਨ ਲੈ ਆਵੇਂ, ईमान ले आवे अल्लाह को, मैं ते दुआ करांगा अल्लाह तेरिया अखां ठीक कर देगा। इन्हें ईमान ले आंदा, उन्हें दुआ की, अखां ठीक हो गई। बादशाह कोल गया, बादशाह ने वेखा ओ तू ते अन्ना से, ओ मेरा वजीर तू अखां तो नबीना से, तेनू बिनाई किने ठीक किता है? उन्हें कहा उस लड़के ने, लड़के का ना दसता, लड़के नु जाके फड़िया बादशाह ने, नहीं पहले पूछे आ कि तेनू किन्ने ठीक, कहंदा जी मैनू मेरे मालक ने ठीक किया। ईमान हो गया ना, ईमान हो गया मैनू कि मेरे मालक ने, ओ किन्ने दुआ की है, किन्ने को गल की है ते दस। वो कहंदा
वजीर अड़िया रहा, उन्हें क्या मेरे मालिक ने ठीक किया है। ये कहंदा है मेरे अलावा कौन तेरा मालिक। वजीर कहंदा रब्बी व रब्बुकल्ला, मेरा ते तेरा मालिक अल्लाह है। वो कहंदा अच्छा, मारना शुरू किया, सजावां दितियां, लड़के का नाम दसता, लड़के नू फड़िया, लड़के नू इतना मारिया उन्हें उस आलम दीन दा, उस आलम दा नाम दस दिता, आलम नू फड़ लिया। फड़ के ना बादशाह ने ऐ सीवन नहीं होंदी सीधी, सीवन कढ दे ने, मांग उन्हूं कहंदे ने, मांग दे उत्ते आरा रख के उस आलम दीन दे दो टुकड़े कर दिते, चीर के रख दिता। वजीर नू फड़िया, वजीर दे भी दो टुकड़े करते, इस लड़के नू फड़िया, लड़के नू कहंदा है नाल कुछ चंद उबाश दिते अपने सिक्योरिटी दे, कहंदा लै जाओ इन्हू पहाड़ ते, वो तो थले सुट दियो, इन्हू जलील करके मारो, उत्थे जाके पेश करना, जे वह दीन छड़ देगा जिहड़ा नवा कबूल किया इन्हें, ठीक है फिर लै आयो वापस, तो जे दीन ना छड़े तो सुट के आ जाओ। ये गया उत्ते लै गए, वह सुटन लगे, उन्होंने दीन पेश किया, इन्हें इनकार कर दिता, सुटन लगे ना, तो बच्चा कहंदा है अल्लाहुम्मा क्फिनीहिम बिमा शिता, अल्लाह बचा लै जिवें चाहना इन्ना तो मैनू बचा लै। हाँ जी, वह सारे जलजला आया पहाड़ तो सारे डिगे मर गए, तो एक अल्लाह ही आया बादशाह को। बादशाह ने फिर भेजे बंदे दरिया च दरम्यान च लै जाओ, इन्हू सुट के आ जाओ, दीन कबूल ना करे ना साढ़े वाला, वह पहले दीन से अड़िया रहे, जेडे दीन की गल करता है तो इन्हू सुट के आ जाओ। गै उत्थे भी कहंदा अल्लाहुम्मा क्फिनीहिम बिमा शिता, सही मुस्लिम की हदीस है, क्यों जी मैं दसिया है ना सही मुस्लिम शरीफ की, जनाब सुट के आ गए उत्थे सारे दे सारे, उत्थे जनाब वह गिर गए दरिया च डुब के मर गए। फिर बादशाह बादशाह कहंदा गल की है, उन्हें क्या बादशाह सलामत तरीका मैं दस दिना, मैनू अगर मारना चाहना दुनिया नू कट्ठी कर, लोगों नू कट्ठियां कर, जमा कर सारी अपनी मखलूक नू जिन्नी तेरी मनन वाली है, सारे नू जमा किया बड़ा वड्डा, उन्हें क्या मैनू है दरखत दे नाल उची जगह ते सूली ते लटका दे, मेरे तरकश विचो तीर कढ, तरकश विचो तीर मेरे चो कढ, और तीर कढ के निशाना तक के तू ये कह कह के बिस्मिल्लाह रब्बिल गुलाब, इस लड़के दे रब दे ना नाल मैं इनू मारना चाहना। ओ अल्लाह अकबर, उन्हें इंज पढ़ के तीर मारिया, ते तीर ओदी कन पट्टी ते वजिया, तीर दे ओह ते हथ रखिया, ते लड़का जामे शहादत नोश, बस एदा शहीद होना सी, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैही राजिऊन। इधरों जनाब आवाजां लग गईयां, सारी दी सारी तकरीर बनाने वाली मखलूक इल्ला के चंद बंदे बचे रहे, सारे कहन लग गए कालू आमन्ना बिरब्बिल गुलाम, आमन्ना बिरब्बिल गुलाम, आमन्ना बिरब्बिल गुलाम। इस लड़के दे रब ते ईमान ले आए, उन्होंने जनाब खंद उस बादशाह ने खंदकां खोदियां, उसके अंदर अग जलाई गई और अग भड़काई गई, फरमाया कहन लगे जेड़ा ये दीन तो इनकार करता है मेरा दीन नहीं बनता, उस दीन ते पक्का है, या ते दीन मेरा कबूल करे उस दीन नू छड़े, नहीं ते छाल मारे दे अंदर। लोगों ने छाला मारनिया शुरू कर दितियां, आजमाइश वेखो, छाला मारनिया शुरू कर दितियां, जनाब सारे दे सारे कुद गए अग दे अंदर। एक औरत भी है ना, उदा बच्चा ना ले शीर खार बच्चा, ये जनाब इन्हें थोड़ा जा तरद्दुद कीता, ते जनाब ये बच्चा ही दुद्ध पींदा बोल पिया, कहंदा अम्मी या गुम्मा इस्बिरी फइन्नक अलल हक, अम्मी परेशान ना होवी सबर कर तू हक उत्ते, और बच्चे समेत मां भी छाल मार गई। अल्लाह ने एवे नहीं फरमाया कुतिला सहाबुल उखदूद, ओ खंदकों वालों को कत्ल किया गया, उन्होंने तमाशा वेखण वालियां दे तमाशे बयान किए, आखिर ते अल्लाह ने फरमाया मेरा टाइम खत्म हो गया। अल्लाह फरमाते ने, अल्लाह ने आख्या ज़ालिका फौज़ुल कबीर,